वो आए, पहलू में बैठे फिर उठे, फिर बैठे फिर उठे, फिर बैठे फिर उठे, फिर बैठे फिर उठे, फिर बैठे उठे। ना ये पहलू में मुझे बैठना ही नहीं है। इतना उठना बैठना, इतना तो पूरे इंडस्ट्री में ही मेरा उठना बैठना नहीं है जितना इन्होंने पहलू में बैठा के उठा दिया। मैं नहीं बैठने वाली है, पहलू में बैठना ही नहीं है। कोरियोग्राफी कैंसिल कर रही हूँ मैं नहीं करना ही नहीं है। कोरियोग्राफी बंद कर दी, कोरियोग्राफी बंद। एक मिनट बंद हो गई। अब कितना बंद करोगे इसको? बंद हो गई। देखिए मैं बंद करिए 15 मिनट से। देखिए मेरी बात सुन लीजिए, कोई मेरी बात सुन तुम्हारी बात सुनो, बंद करिए। एक मिनट, एक मैं कह रहा हूँ बंद मस्का मंगाया जाए, थोड़ा चाय हो जाए, बंद मस्का हो जाए, चाय हो जाए, मजा आ जाए। क्या बात करें अनुजी? चाय चाय गरम चाय की प्याले हो, क्या बात है? और उसको पिलाने वाले हो।